दोस्तों, क्या आप सोच सकते हो कि आप एरोप्लेन मोड करके भी नेट चला सकते हो? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसी खुफिया सेटिंग के बारे में जिससे आप एरोप्लेन मोड करके भी नेट चला सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि हम गेम खेल रहे हैं या फिर लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं, तो हमारे मोबाइल पे कॉल आ जाती है जिससे हम डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो आज हम ऐसी खुफिया सेटिंग के बारे में बात करेंगे जिससे हम डिस्टर्ब भी नहीं होंगे और हमारी नेट भी चलेगी, वो भी एरोप्लेन मोड करके। तो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए और वीडियो को लाइक तथा शेयर ज़रूर करिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले आपको देखिए एरोप्लेन मोड करना है। उसके बाद आपको जाना है अपने सेटिंग में। तो सेटिंग में हम चलते हैं और आपको बताते हैं क्या क्या प्रोसेस करनी है आपको। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है अबाउट फ़ोन में और उसके बाद जाना है नीचे। यहाँ पे आपको ऑल स्पेस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो ऑल स्पेस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे आपको इंटरनल स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाएगा। तो उसके बाद आपको क्या करना है, इंटरनल स्टोरेज पे 4-5 बार क्लिक करना है। तो आपको इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे मोबाइल रेडियो पावर दिख जाएगा जिसको ऑन करना है। 2-3 बार में ऑन करने पे ये ऑन हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए ऑन हो गया है। सॉरी दोस्तों, हम एक सेटिंग करना भूल गए। इसके लिए हमको बैक जाना पड़ेगा और वापस से एरोप्लेन मोड को ऑन करना होगा। उसके बाद आपको पहले नेट ऑन करना है। तो पहले हम अपना नेट ऑन करेंगे, फिर उसके बाद एरोप्लेन मोड करेंगे। तो हम देखिए यहाँ पे हमारा टावर आ गया। नेट ऑन करेंगे, उसके बाद एरोप्लेन मोड इसको ऑन कर देंगे। तो यहाँ से देखिए एरोप्लेन मोड ऑन करने पे हमारा वो जो टावर था वो सब गायब हो गया है। अब हम वापस से वही सेटिंग दोबारा दोहराएंगे। तो सबसे पहले हमको सेटिंग में जाना है, उसके बाद जाना है अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन में हम जाएंगे, फिर उसके बाद जाएंगे ऑल स्पेस पे। ऑल स्पेस पे जाने सॉरी ऑल स्पेस पे जाएंगे, फिर उसके बाद जाएंगे नीचे इंटरनल स्टोरेज पे 4-5 बार क्लिक करेंगे। उसके बाद वापस से इसको देखिए हम फ़ोन इन्फॉर्मेशन 1 इसमें चले जाएंगे और इसके बाद यहाँ नीचे जाएंगे तो मोबाइल रेडियो पावर इसको ऑन करेंगे। और जैसे ही हम मोबाइल रेडियो पावर ऑन करेंगे, यहाँ ऊपर पे आपको देखिए नेट चलने लगा। ये देखिए ऊपर हमारा देखो 0.0 KB/सेकंड दिखा रहा है। अब हम इसको टेस्ट करेंगे कि हमारा नेट वाकई में चल रहा है कि नहीं चल रहा है। हम यूट्यूब खोलते हैं और चैनल देखते हैं कोई भी। तो मैं अपना चैनल सर्च करके इसमें कोई वीडियो चला के देखता हूँ। तो इस तरह से देखिए मैं अपना एक वीडियो चालू करके देख रहा हूँ कि हमारा नेट चल रहा है कि नहीं चल रहा है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट भी करना कि आपको ये ट्रिक कैसा लगा। हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे चैनल में। चलिए आज आपको बताते हैं कि एयरटेल या फिर अदर सिम से आप किस तरह से हॉटस्टार से अब मैच पूरा देख। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा ये जो नेट है ये यूट्यूब देखिए चल रहा है। तो आप भी इसी तरह सेटिंग करके अपना एरोप्लेन मोड पे भी नेट चला सकते हो। तो चलिए हम अब ब्राउज़र में कुछ सर्च करके देखते हैं कि उसमें भी काम कर रहा है कि नहीं। तो हम क्रोम ब्राउज़र में जाएंगे और कुछ सर्च करके देखते हैं कि हमारा नेट ठीक से चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो चलिए कुछ सर्च करते हैं इसमें। तो हम देखिए यूट्यूब पे सर्च करें यूट्यूब, और ये देखिए हमारा तुरंत खुल गया यूट्यूब। यानी हमारा नेट बहुत ही अच्छा चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह से देखिए आप भी नेट चला सकते हैं।
तो इससे पहले शायद कोई ये ट्रिक बताया होगा, तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। तो मेरे दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ठीक है। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आप लोग वीडियो पे कमेंट नहीं करते हो, तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी बनी है, ताकि हमें और भी वीडियो बनाने में मोटिवेशन मिले। तो वीडियो में बनी रहने के लिए धन्यवाद। आप भी अपने मोबाइल पे ये सेटिंग ज़रूर करके देखिएगा। प्रोडक्ट। थैंक्स फॉर वाचिंग। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। टाटा।